बारिशों का सिलसिला जारी है और सवात में नदी नाले भी बिफरने लगे हैं। एनडीएमए और पीडीएमए ने 10 जुलाई तक शदीद बारिशों, लैंडस्लाइडिंग और मुमकिन सैलाबी सूरत हाल पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है। ज़िले इंतजामिया ने तमाम मुतल्लिका इदारों को पेशगी इकदाम की हिदायत जारी कर दी है। शहरियों ने 27 जून जैसे सानेहात से बचने के लिए सख्त इकदाम का मुतालबा किया है, मगर अफसोस कि दरिया में नहाने पर पाबंदी के बावजूद कई मकामात पर खिलाफ वर्जियां बदस्तूर जारी हैं।